वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में और मैं हूं जेपी। दोस्तों आज जुपिटर में एक साउंड आ रखा है, उस साउंड सुनाता हूं पहले आप लोगों को, और कमेंट सेक्शन में जाकर जो मैकेनिक भाई वीडियो देख रहे हैं वो जाकर ज़रूर बताएं। तो मैं गाड़ी स्टार्ट करवाता हूँ। गाड़ी चली हुई है 25,000 किलोमीटर। तो कल ये मेरे पास सर्विस के लिए आई थी। बंद कर ले। तो सो फ्रेंड्स, मैंने इसका पूरा क्लच बाहर निकलवा के खाली अगली पुली लगा के तभी स्टार्ट कर ली, और साथ में जो मेन साइड से भी फैन वगैरह हटा के तभी चेक कर लिया। मेरे को जो लग रहा है वो क्रैंक के बेयरिंग ये साउंड लग रहा है, बाकी इसे खोल लेंगे, चेक करेंगे मैं आखिर प्रॉब्लम है क्या। ठीक है फ्रेंड्स, तो फटाफट इसको हम ओपन करते हैं इंजन को। गाइस जो इसमें इंजन ऑयल है वो पूरा है, इंजन ऑयल खा नहीं रही गाड़ी, बट ये इसमें साउंड है। सो गाइस हमने जो इंजन है वो बॉडी फ्रेम से चेसी से नीचे कर लिया। अब इसको खुलवा रहे हैं, फटाफट खोल के चेक करते हैं जो हमारा साउंड है, इंजन में जो साउंड था वो किस चीज़ का है। सो गाइस हमने इसका इंजन ओपन कर दिया है, ये पूरे ट्रे में रखा हुआ है इसका हेड वगैरह। इसका पहले भी ऑलरेडी काम हो रखा है, इसका इसमें पिस्टन वगैरह चेंज हो रखा है। ये हमारी क्रैंक है। दोस्तों इसमें जो ये साउंड था मेन बेयरिंग का, ये दो तरह से हो सकता है, ये तो क्रैंक के बेयरिंग या फिर कैम सपोर्ट के बेयरिंग। तो अभी चेक करके देखते हैं इसमें। तो अभी चेक करने के बाद लग रहा है ये बेयरिंग ख़राब है, बाकी निकलवाते हैं बेयरिंग एक बार। बेयरिंग निकलवा कर चेक करेंगे, दोनों बेयरिंग चेंज करेंगे इसमें हम, क्योंकि रिस्क नहीं लेंगे, खोलेंगे तो बार बार नहीं खुलता इंजन। तो क्रैंक की कनेक्टर सुन क्रैंक की वो देखियो कौन रोड की ओके, तो ठक मार के देख। दोस्तों अगर ये जो क्रैंक है जो चेक करने का तरीका है, अगर ऐसे मारते हैं तो हमारा इसमें साउंड नहीं आना चाहिए। ये क्रैंक ओके इसकी, तो हम इसके खाली मेन बेयरिंग चेक करेंगे। और मेन बेयरिंग कौन सा ख़राब है वो बाहर निकलने के बाद कोई इसमें साउंड अलग तरह का साउंड हो जाता है, जो बाइक में स्कूटी में जो साउंड आ रहा था। ठीक है, तो एक चीज़ का ध्यान रखना है आपने। अब इसके क्या था, मैंने पहले ही इंजन जैसे ही हेड खोला था तो कैम सपोर्ट के बेयरिंग चेक करा ली थी। हमारे जो कैम इस तरह का साउंड होता है, कई बार कैम सपोर्ट के बेयरिंग होता है ये या ये, अगर इसमें इसकी कोन ख़राब हो जाए या बेयरिंग की गोली ख़राब हो जाए, कोई सी भी एक कोन दाग पर आने के बाद उस टाइम भी हमारी जो सेम मेन बेयरिंग का साउंड होता है वो भी स्टार्ट हो जाता है फ्रेंड्स। ठीक है, तो फुल इंजन ओपन होने से पहले आपने कैम सपोर्ट के बेयरिंग भी जरूर चेक करने हैं आप लोगों ने। तो मैंने इसके बेयरिंग चेक कर लिए थे, उसके बाद चेक करने के बाद तब इंजन इसका ओपन करवाया था फ्रेंड्स। सो गाइस जो इसमें साउंड है ये बताया था मैंने आपको, ये है मैग्नेट साइड का बेयरिंग, और जो साइज़ है इसका साइज़ है एक्टिव वाला जो मैग्नेट बेयरिंग है सेम साइज़ है 1205 RS, मतलब सिंगल साइड ये होती है सील, इस साइड से ओपन होता है। तो इसका साउंड था, इसमें हल्की से जब घुमा रहे हैं हल्का साउंड आ रहा है इसमें। ये फ्रेंड्स अटक के चल रहा है ये। बाकी मैं दोनों मैंने बेयरिंग चेंज कर रहा हूँ, बताया था मैंने आपको। ये दूसरी साइड का जो क्लच साइड का बेयरिंग है, जो उसका साइज़ है 6305, जो बड़ा पल्सर के क्रैंक बेयरिंग होते हैं वो साइज़ है इसमें। ये एक्टिव वाला है, मैंने आपको बताया ये एक्टिव वाला। तो ये दोनों मैंने बेयरिंग चेंज कर रहा हूँ। ये साउंड मैग्नेट वाले बेयरिंग का था, तो हम ये बेयरिंग दोनों चेंज कर रहे हैं फ्रेंड्स, क्योंकि खुल रहे हैं तो बार बार चेंज नहीं करेंगे भाई। खुल रही तो 200-250 रुपये आप लोगों ने भी रिस्क लेना है, इस तरह की आवाज़ आ रही है तो अपना दोनों क्रैंक के बेयरिंग ये चेंज कराने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, बाकी क्रैंक इसकी मैंने दिखाया था आपको, परफेक्ट है, करेक्ट में कोई दिक्कत नहीं है, ओरिजिनल क्रैंक है। यहाँ से जो पिन बेयरिंग है वो बिल्कुल ख़राब नहीं होती। हाँ, अगर कभी आपकी बाइक में ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है, क्रैंक रिपेयर करने की समस्या आती है, तो आप लोगों ने ये कनेक्टिव रोड बेयरिंग और पिन, मतलब पूरी असेंबली आती है, ये चेंज करानी है। कई जगह जो ऑथराइज डीलर पर क्या होता है, ऑथराइज डीलर सर्विस सेंटर पर क्या करते हैं, ये पूरी क्रैंक शाफ्ट बदलते हैं। जो पूरी क्रैंक शाफ्ट है वो अराउंड है 4000 के अराउंड एस्टिमेटेड प्राइस है। ठीक है,
तो आप लोग अगर ये क्रैंक रोटर बैरिंग किट चेंज कराते हो, क्रैंक रोटर की जो किट चेंज कराते हो, साथ बैरिंग चाहिए तो ये क्रैंक हमारी नई जैसी परफॉर्मेंस कर देती है फ्रेंड्स। तो हम इसको फटाफट फिट करेंगे। सो गाइज, हमारी जो जुपिटर है ऑलरेडी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब आप लोगों को मैं गाड़ी का साउंड सुनाता हूँ। साउंड इसका जो है बिल्कुल परफेक्ट हो गया है, नई जैसे हमारी गाड़ी होती है नई जैसी ही हो गया बिल्कुल। तो इसमें जो फॉल्ट था हमने बताया था आपको, ये रिसीट ट्रे रखी हुई है, अब लोग दिख रहे हैं, ये खाली ओनली हमने क्रैंक शाफ्ट के मैन बेरिंग चेंज किए हैं। तो दोस्तों ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।